नमस्कार दोस्तों, मैं अपने YouTube चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। और आज की इस वीडियो में जो मैं आपको बताने वाला हूँ, मैं स्पेशली उन लोगों के लिए वीडियो जो बनाया हुआ है जिन लोगों को बार बार जुकाम या खांसी होती रहती है। तो उन लोगों के लिए मैंने स्पेशली इस वीडियो बनाया है, जिसे आप अपने घर पे तैयार कर सकते हैं और इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूँ, जो लोग इसमें नए हैं वो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक करिए और साथ ही साथ शेयर करिए। अगर ऐसा किसी भी आपके दोस्त को या प्रॉब्लम होता है तो उसमें आपको शेयर करिए, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, उसको भी आप बता सकते हैं। तो ये आप अपने घर पे तैयार करने के लिए, जिन लोगों को बार बार जुकाम होता रहता है, ये उन लोगों को यूज़ करने के लिए मैं आपको जो बता रहा हूँ, इसमें आपको एक जो चाय पानी होता है वो लेना है। आपको बॉईल कर अच्छे से, जैसे आप देख रहे हैं इसमें चाय पानी है, यानी कि चाय पत्ती वाला जो पानी होता है वो आपको लेना है। और इसके साथ नींबू का जो रस होता है वो आपको लेना है। नींबू का रस इसमें से आप लगभग 2 चम्मच नींबू रस इसमें आप डालेंगे और अब इसे मिक्स कर लेंगे। अगर ज़्यादा तेज़ है, आपको जुकाम या खांसी रहता है तो 3 चम्मच भी डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये अच्छे से मिक्स करने के बाद ये आपको गुनगुना यानी कि गरम गरम ही पीना है जुकाम वाले टाइम पे। इसको आपको सिर्फ 2 बार यूज़ करना है, एक बार रात को सोते समय पे और सुबह। ये 2 टाइम यूज़ करने के बाद आपका जो जुकाम है लगभग 2 दिन के अंदर ही ठीक हो जाएगा और ये बार बार होने वाली जो दिक्कत होती है वो नहीं होगी। जो आपको एलर्जी होती है धूल मिट्टी से, इस तरीके से, वो प्रॉब्लम्स नहीं होंगी आपको। ये आपका जुकाम जो है हमेशा के लिए ठीक हो जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो आप इसका सेवन कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा है। इसे कोई भी अपने घर पे बना सकता है। नॉर्मली लोग चाय पीते हैं उस तरीके से चाय पत्ती वाला जो पानी है वो आपको लेना है और नींबू लेना है, बस। इसे किसी भी टाइम ले सकते हैं, सिर्फ यानी कि किसी भी टाइम यानी किसी भी मौसम में आप ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सिर्फ सुबह और शाम को लेने का एक छोटा सा गिलास।